पहले तो आप कंप्यूटर की डिटेल जान लो, बाकी बात बाद में करते हैं। ज़ेब्रॉनिक कंपनी का Z310 मदरबोर्ड लगाया है और इसमें हमने i5 का 8 जनरेशन का CPU इंस्टॉल करने लगे हैं। CPU लगाने के बाद और इसके बाद बारी आती है CPU फ़ैन की। तो हम इंटेल का CPU फ़ैन यूज़ करेंगे जो कि स्पीड वाइज अच्छा होता है। और उसके बाद हम यूज़ करेंगे क्रूशियल की रैम DDR4 16 GB की रैम इंस्टॉल करने लगे हैं, हम इसमें लगाएंगे। और अगर ग्राफिक कार्ड की बात करें तो हम ज़ेब्रॉनिक कंपनी का ग्राफिक कार्ड लगाएंगे, DDR3 का है और ये 4 GB का ग्राफिक कार्ड है। और उसके बाद हम इसमें लगाएंगे SSD 256 GB की, जो कि आजकल हर एक कंप्यूटर में मस्ट इम्पोर्टेड हो चुकी है। और डाटा स्टोरेज के लिए हम लगाएंगे इसमें तोशिबा कंपनी की 2 टेराबाइट की हार्ड डिस्क, जिसमें कस्टमर अपना डाटा रखेगा। और फाइनली हमने कैबिनेट के अंदर पूरा सामान फिट कर दिया है और स्क्रीन के ऊपर हम चेक कर लेते हैं कि इसका डिस्प्ले कैसे आ रहा है। फॉक्सिन की SSD लगा दी है और तोशिबा की 2 टेराबाइट की हार्ड डिस्क भी लगा दी है। बात करना चाहता हूँ कि कई बार मेरे को कमेंट में लोग बोलते हैं कि भाई आप बहुत हल्का मटेरियल यूज़ करते हो, हल्का प्रोसेसर यूज़ करते हो या हल्का मदरबोर्ड यूज़ करते हो। तो मैं बताना चाहता हूँ कि हम हमेशा काम करते हैं कस्टमर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से कि उसका जो पर्पस है वो कैसा पर्पस है, किस चीज़ के लिए वो कंप्यूटर यूज़ करना चाहते हैं। हम ये नहीं कि कस्टमर का अगर 10,000 के कंप्यूटर में काम होना हो तो हम उसका 50,000 लगा दें, ठीक है। तो इसके बाद हमने लगाई है इंटेक्स कंपनी की कैबिनेट। कस्टमर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से सारे सॉफ्टवेयर ऑपरेटिंग सिस्टम विंडो 10 इंस्टॉल कर दिया है। बेसिकली ये एक सिस्टम है जो अकाउंट पर्पस के लिए है, इससे ज़्यादा इसके ऊपर कुछ नहीं, कोई हैवी गेमिंग, कुछ ग्राफिक वाला कोई भी काम नहीं हो। सिंपली ये एक अकाउंट पर्पस के लिए PC है। अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू सो मच।